दोस्तों बहुत बार क्या होता है, जब टाइमिंग चेन लूज हो जाती है तो उसमें कुछ जुगाड़ करते हैं मैकेनिक लोग, और वो चाहते हैं कि टाइमिंग चेन टाइट हो जाएगी और आवाज़ में कंट्रोल हो जाएगी, बदलाव आ जाएगी। यानी कि टाइमिंग चेन जब लूज हो जाती है तो उन्हें टाइट करने के लिए कुछ वो उपाय सोचते हैं, उसमें कुछ जुगाड़ करते हैं। जुगाड़ कुछ ये करते हैं दोस्तों, ये टाइमिंग चेन है, ये टाइमिंग चेन लूज हो जाती है तो वो ये करते हैं कि ये जो नट देख रहे हैं इसके ऊपर एक स्प्रिंग होता है पतला वाला, जो कंपनी से आती है। वो बहुत ही मुलायम सॉफ्ट होती है, जिस तरीके से अगर दबाएंगे बहुत ही आराम के साथ दब जाती है। सीधा आप स्प्रिंग पर देख सकते हैं कि मैं किस स्प्रिंग की बात कर रहा हूँ। ये स्प्रिंग बहुत ही ज़्यादा पतला होता है और वही स्प्रिंग इसमें लगाया जाता है दोस्तों। वो स्प्रिंग इसलिए दिया जाता है कि टाइमिंग चेन पर ज़्यादा दबाव ना पड़े, ज़्यादा जोर ना पड़े और टाइमिंग चेन जल्दी ख़राब ना हो, वो जल्दी से ना घिसे। तो कंपनी वाले जो देते हैं दोस्तों वो बिल्कुल सही देते हैं। अब इसमें जो मैकेनिक लोग जो कुछ छोटे मैकेनिक जो होते हैं, तो उनमें क्या उसमें क्या होती है कि वो कुछ अपना जुगाड़ करते हैं। जुगाड़ ये करते हैं कि हमारे पास जो ये है, देखिए ये स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग होता है ब्रेक रड का, टाना रड का ये स्प्रिंग होता है, जो ये टाइट होती है, ये बहुत ज़्यादा टाइट होती है। वो ये सोचते हैं कि अगर हम इस स्प्रिंग को दे देंगे तो टाइमिंग चेन ज़्यादा जंप नहीं करेगी, ज़्यादा जो लूज़ है वो थोड़ी बहुत टाइट रखेगी और उसके ज़रिए से आवाज़ में कंट्रोल हो जाएगी। तो सही बात तो ये तो सही है कि टाइमिंग चेन जब लूज हो जाती है और उस स्प्रिंग को खोलकर हम अगर इसी स्प्रिंग को देते हैं, मोटे वाले को देते हैं, तो टाइमिंग चेन के साउंड में बदलाव तो आ जाती है, थोड़ा कमी आ जाती है, इंजन के साउंड थोड़ी अच्छी हो जाती है और हमें टाइमिंग चेन कुछ दिन के लिए नहीं बदलना पड़ता है। तो पर दोस्तों इससे पता है कि इससे नुकसान भी होता है। इससे नुकसान यही होगा कि जब ये स्प्रिंग हम डालेंगे तो इससे जो है वो टाइमिंग चेन ज़्यादा टाइट करेगी, और टाइमिंग चेन जो टाइट करेगी वो टाइमिंग चेन जब जंप करेगी, ये जो होता है ये उसके अंदर जो पुश रड होता है, ये देख सकते हैं, ये यहाँ पे जो पुश रड लगाया जाता है ये वाला, ये जंप होता है, ये ऊपर नीचे होता है। जब टाइमिंग चेन पर थोड़ा जंपिंग होगी टाइमिंग चेन तो उसके ज़रिए से पुश रड ऊपर नीचे होता है और इसके ज़रिए से फिर ये स्प्रिंग भी जंप करता है। तो अगर ये टाइट स्प्रिंग हम दे देंगे तो ये जंपिंग नहीं करेगी और हमेशा टाइमिंग चेन को टाइट करके रखेगा और इसके ऊपर कुछ ज़्यादा जोर पड़ेगी, उसमें ज़्यादा ताकत पड़ेगी, तो इनके वजह से ज़्यादा इसके पार्ट घिस जाती हैं। साथ साथ में इसका जो क्रैंक का ये वाला जो टी है, ये वाला पार्ट है, इसका ये भी पार्ट जल्दी घिस जाती है, जल्दी ख़राब हो जाती है। और साथ में दोस्तों मैंने जैसे आपको दिखाया कि ये जो देख पा रहे हैं ये एक रूलर है, रूलर का पूरा पार्ट खींच चुका है, पूरा खा चुका है, ये बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और ये जो देख रहे हैं ये ऑयल पंप का स्पॉकेट, ये भी इसका जो टी है ये बहुत ज़्यादा घिसा हुआ है। तो ये सब कारण दोस्तों इसके वजह से भी हो सकती है। ये जो मोटे वाले स्प्रिंग देते हैं तो इन्हें टाइमिंग चेन को कुछ ज़्यादा टाइट करके रखता है, तो इन्हीं के वजह से इस पर ज़्यादा असर पड़ती है और ये पार्ट ज़्यादा घिस जाती है। ये मैं जो कह रहा हूँ दोस्तों ये बिल्कुल रियल बात है, या बड़े मैकेनिक से किसी से भी आप ये बातें पूछ सकते हैं अगर कोई इसके बारे में जानता हो। तो जो मैंने आपको बताया ये बिल्कुल सही बताया। तो आप ये ना करके सीधा आप क्या करेंगे, टाइमिंग चेन को चेंज करेंगे और जो स्प्रिंग इसके अंदर लगता है आप वही स्प्रिंग लगाएं, उसके अंदर कोई भी जुगाड़ कोई भी काम ना करें, बेहतर यही रहेगी, क्योंकि इसके ज़रिए से बहुत सारे पार्ट ख़राब हो जाते हैं। तो आई होप कि इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।